ये सुसाइड है या कोई डरावना रहस्य? चलिए समझते हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों, आज हम आपको ले चलेंगे असम के जतिंगा गांव में, जहां हर साल घटती है एक रहस्यमय और खौफनाक घटना, जिसका जवाब आज तक किसी के पास नहीं है। जतिंगा भारत के उत्तर पूर्वी राज्य असम का एक छोटा सा गांव। छोटा तो है, लेकिन इसका नाम दुनिया भर के वैज्ञानिकों और रहस्य प्रेमियों के लिए मशहूर है। लेकिन क्यों? क्योंकि यहाँ हर साल एक ऐसी घटना होती है जो न सिर्फ चौंकाने वाली है बल्कि डराने वाली भी।